अचानक पंजाब में भयंकर बाढ़ आ जाती है। गांव के लोग सुरक्षा के लिए अपने घरों की छतों पर चढ़ जाते हैं। बच्चे और बुजुर्ग बढ़ते पानी में फंस जाते हैं। तभी भारतीय सेना हेलीकॉप्टर और नावों के साथ पहुंचती है। सैनिक अपनी जान की परवाह किए बिना सबको बचाते हैं। आभारी गांव वाले हाथ जोड़कर कहते हैं, आप ही हमारे सच्चे हीरो हैं। भारतीय सेना को सब्सक्राइब करें। इंडियन आर्मी के लिए एक लाइक तो बनता है।